तो कभी बस समय पर घर लौट आता ताकि वो इंतज़ार ना करे। हमारे रिश्तों में अब कोई सवाल नहीं था, कोई संकोच नहीं, बस अपनापन और भरोसा। सर्दियाँ और भी गहरी हो रही थी। सुबह सुबह खिड़की से आती ठंडी हवा और रज़ाई की गर्मी के बीच मधु का चेहरा देखना अब मेरी रोज़ की आदत बन चुका था। कई बार मैं अलार्म बजने के बाद भी सिर्फ इसीलिए देर तक लेटा रहता क्योंकि मधु मेरे बगल में सोई होती। उसका चेहरा आधा तकिए में छिपा, बाल बिखरे हुए और सांसों की हल्की आवाज़ कमरे में बिखरती हुई। रविवार की सुबह जब मैं देर तक सोया था तो नींद खुली तो देखा कि मधु रसोई में नाश्ता बना रही थी। धूप उसके चेहरे पर पड़ रही थी और उसकी साड़ी का पल्लू हवा से हल्का सा लहरा रहा था। मैं दरवाजे के पास जाकर खड़ा हो गया, बस उसे देखने लगा। इतनी देर से देख रहे हो, आओ भी, उसने फुसफुसाते हुए कहा। मैं पास गया और पीछे से उसके कंधों पर हाथ रख दिया। उसने हल्के से सिर घुमाकर देखा, फिर मुस्कुराते हुए काम करती रही। उस पल में एक अजीब अपनापन था, जैसे हम सालों से साथ हो। नाश्ते के बाद मैंने कहा, चलो आज कहीं घूमने चलते हैं। मधु ने पूछा, कहाँ? मैंने कहा, जहाँ भी तुम्हें अच्छा लगे, बस हम दोनों हों। हमने पास के एक पुराने किले जाने का तय किया। वहाँ पहुंचकर हम पत्थरों की दीवारों के बीच घूमते रहे। कभी किसी खिड़की से बाहर झांकते तो कभी सीढ़ियों पर बैठ जाते और बातें करते। ठंडी हवा थी लेकिन मधु का हाथ मेरे हाथ में था और उस गर्मी में ठंड का असर कम हो गया था। किले की एक ऊंचाई की जगह पर खड़े होकर हम नीचे फैले शहर को देख रहे थे। मैंने उसके कान के पास आकर धीरे से कहा, काश ये पल हमेशा के लिए ऐसे ही रहे। उसने हल्के से मुस्कुराया और जवाब दिया, पल नहीं, हम रहें तो सब अच्छा रहेगा। शाम को लौटते समय बस में भी वो मेरा हाथ पकड़े रही। उसकी उंगलियों का स्पर्श जैसे किसी वादे की तरह था। घर पहुंचकर उसने चाय बनाई। हम बालकनी में बैठे आसमान में उगते चांद को देख रहे थे। मैं उसे देख रहा था, वो चांद को। मैंने कहा, तुम्हारे चेहरे पर चांद की रोशनी बहुत सुंदर लग रही है। वो हल्की सी शर्माई, तुम भी ना। और फिर मेरी तरफ देखकर बोली, तुम्हारी बातें सुनकर लगता है जैसे फिर से मैं जी रही हूँ। उसके ये शब्द मेरे दिल में उतर गए। कुछ दिनों बाद मधु ने मुझसे कहा, कल तुम्हारा ऑफिस जल्दी खत्म हो तो बाजार चलते हैं। अगले दिन हम बाजार गए। मधु ने वहाँ से मेरे लिए एक स्वेटर चुना और मैंने उसके लिए एक हल्की ग्रीन रंग की शॉल। जब मैंने वो उसके कंधे पर डाली तो वो मुस्कुराई और बोली, अब ये मेरी पहचान बन जाएगी। हमारा रिश्ता अब सिर्फ साथ रहने तक सीमित नहीं है। हम एक दूसरे की ज़िंदगी में रच बस चुके थे। एक शाम बारिश हो रही थी, बाहर ठंडी हवा और अंदर मोमबत्ती की रोशनी। मैंने म्यूज़िक प्ले किया और हम दोनों खिड़की के पास जाकर खड़े होकर बारिश देखते रहे। धीरे धीरे उसका हाथ मैंने थाम लिया और कमरे के बीचों बीच खींच लिया। मैंने कहा, डांस? वो हल्के से हंसी और डांस नहीं आता मुझे, उसने ऐसा कहा। मैंने कहा, बस मेरे साथ चलो, कदम खुद आ जाएंगे। हम धीरे धीरे म्यूज़िक की धुन में झूमते रहे। उसकी हथेली मेरे हथेली में, उसका दूसरा हाथ मेरे कंधे पर। वो मेरी आंखों में देख रही थी, मैं चुपचाप उसकी मुस्कान में खो गया। बारिश की आवाज़ और म्यूज़िक के बीच हमें बाकी दुनिया से कोई मतलब नहीं था। डांस के बाद हम सोफे पर बैठ गए और मधु अपना सर मेरे गोदी में रख दिया। मैंने उसकी जुल्फ़ों को सहलाया और वो आंखें बंद करके चुप रही। उस पल में शब्दों की ज़रूरत नहीं थी, बस खामोशियाँ सब कुछ कह रही थी।